यूट्यूबर रणवीर इलाहाबादिया और समय रैना की सिर्फ 1 महीने की कमाई सुनकर आप भी कहेंगे मैं नहीं मानता। आजकल सोशल मीडिया पर जमकर ट्रोल हो रहे रणवीर इलाहाबादिया, जो एक फेमस सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर और एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन भी हैं, जिनके यूट्यूब पर 10.5 मिलियन सब्सक्राइबर। केवल यूट्यूब से ही उनकी 1 महीने की कमाई 35 लाख रुपए है और उनकी नेटवर्थ लगभग 60 करोड़ रुपए। वहीं समय रैना, जिनके यूट्यूब पर 7.5 मिलियन सब्सक्राइबर हैं, उनकी यूट्यूब से 1 महीने की कमाई लगभग 1.5 करोड़ रुपए है, जिसमें विज्ञापन, सब्सक्राइबर और लाइव स्ट्रीम शामिल है। क्या इस तरह के शो भारत में बंद होने चाहिए? कमेंट में अपनी राय जरूर बताएं।